आखिर पाप किसको लगा। दोस्तों, इससे पहले की कहानी आपने नहीं देखी है तो आप मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उस वीडियो का लिंक देख सकते हैं। उसके बाद ही इन कहानियों की शुरुआत कैसे हुई आपको उस वीडियो में पता चल जाएगा। चलिए इसको आगे बढ़ाते हुए शुरू करते हैं। आखिर पाप किसको लगा। काशी में प्रताप मुकुट नाम का एक राजा राज करता था। उसका वज्र मुकुट नाम का एक बेटा था। एक दिन राजकुमार दीवान के लड़के को साथ लेकर शिकार खेलने जंगल गया। घूमते घूमते उन्हें एक तालाब मिला। उसके पानी में कमल खिले थे और हंस किलोल कर रहे थे। किनारों पर घने पेड़ थे जिन पर पक्षी चहचहा रहे थे। दोनों मित्र वहां रुक गए और तालाब के पानी में हाथ मुंह धोकर अपने महादेव के मंदिर पर गए और घोड़ों को उन्होंने मंदिर के बाहर ही बांध दिया। वो मंदिर में दर्शन करके जैसे ही बाहर आए उन्होंने क्या देखा कि तालाब के किनारे राजकुमारी अपने सहेलियों के साथ स्नान करने आई है। दीवान का लड़का तो वही एक पेड़ के नीचे बैठा रहा, पर राजकुमार से रहा ना गया। वह आगे बढ़ गया। राजकुमारी ने उसकी ओर देखा तो वह उस पर मोहित हो गया। राजकुमारी भी उसकी तरफ देखती ही रही। फिर उसने क्या किया कि जूड़े से कमल का फूल निकाला, कान से लगाया, दांत से कुतरा, पैर के नीचे दबाया और फिर छाती से लगाकर अपनी सखियों के साथ चली गई। उसके जाने पर राजकुमार निराश हुआ। अपने मित्र के पास वापस आया और सब हाल सुनाकर बोला, मैं इस राजकुमारी के बगैर नहीं रह सकता, पर मुझे ना तो उसका नाम मालूम है ना ठिकाना। वह कैसे मिलेगी मुझे। दीवान का लड़का बहुत ही होशियार था। दीवान के लड़के ने कहा, राजकुमार आप इतना घबराए नहीं, वह सब कुछ बता के गई है। राजकुमार ने पूछा, वो कैसे। वह बोला, उसने कमल का फूल सिर से उतारकर कान में लगाया तो उसने बताया कि मैं कर्नाटक की रहने वाली हूँ। दांत से कुतरा तो उसका मतलब था कि मैं दंत बाट राजा की बेटी हूँ। पांव से दबाने का अर्थ था कि मेरा नाम पद्मावती है और छाती से लगाकर उसने बताया कि तुम मेरे दिल में बस गए हो। इतना सुनना ही था कि राजकुमार खुशी से झूम उठा और बोला, अब मुझे कर्नाटक देश में ले चलो। दोनों मित्र वहां से चल दिए। घूमते फिरते सैर करते दोनों कई दिन बाद वहां पहुंच गए जहां उन्हें जाना था। राजा के महल के पास गए तो एक बुढ़िया अपने द्वार पर बैठी चरखा काटती मिली। उसके पास जाकर दोनों घोड़े से उतर पड़े और बोले, माई हम सौदागर हैं, हमारा सामान पीछे आ रहा है, हमें रहने के लिए थोड़ी जगह दे दो। उनकी शक्ल सूरत देखकर और बात सुनकर बुढ़िया के मन में ममता उमड़ आई और बोली, बेटा तुम्हारा ही घर है, जब तक जी आए तब तक रहो। दोनों वहीं ठहर गए। दीवान के बेटे ने उससे पूछा, माई तुम क्या करती हो, तुम्हारे घर में कौन कौन है और तुम्हारी गुजर बसर कैसे होती है। बुढ़िया ने जवाब दिया, बेटा मेरा एक ही बेटा है जो राजा की चक्री में है। मैं राजा की बेटी पद्मावती की धाई थी। बूढ़ी हो जाने से अब घर में ही रहती हूँ। राजा खाने पीने को दे देता है और दिन में एक बार राजकुमारी को देखने महल में चली जाती हूँ। राजकुमार ने बुढ़िया को कुछ धन दिया और कहा, माई कल तुम वहां जाओ तो राजकुमारी से कह देना कि जेठ सुदी पंचमी को तुम्हें तालाब पर जो राजकुमार मिला था वह आ गया है। अगले दिन जब बुढ़िया राजमहल गई तो उसने राजकुमार का संदेशा उसे दे दिया। सुनते ही राजकुमारी ने गुस्सा होकर हाथों में चंदन लगाकर उसके गाल पर तमाचा मारा और कहा, मेरे घर से निकल जा। बुढ़िया ने आकर सब हाल राजकुमार को कह सुनाया। राजकुमार हक्का बक्का रह गया। तब उसके मित्र ने कहा, राजकुमार आप घबराए नहीं, उसकी बातों को समझे। उसने 10 उंगलियां सफ़ेद चंदन में मारी है। इससे उनका यह मतलब है कि अभी 10 रोज चांदनी के हैं। उनके बीतने पर मैं अंधेरी रात में आपसे मिलूंगी। 10 दिनों के बाद बुढ़िया ने फिर राजकुमारी को खबर दी तो इस बार उसने केसर के रंग में 3 उंगलियां डुबोकर उसके मुंह पर मारी और कहा, भाग यहाँ से। बुढ़िया ने आकर सारी बात सुना दी। राजकुमार शौक से व्याकुल हो गया। दीवान के लड़के ने समझाया, अरे इसमें हैरान होने की कौन सी बात है। उसने कहा है कि मुझे मासिक धर्म हो रहा है, 3 दिन और ठहरो। 3 दिन बीतने पर बुढ़िया फिर वहां पहुंची। इस बार राजकुमारी ने उसे फटकार कर पश्चिम की खिड़की से बाहर निकाल दिया। उसने आकर राजकुमार को बता दिया। सुनकर दीवान का लड़का बोला, मित्र
उसने आज रात को तुम्हें उस खिड़की की राह बुलाया है। मारे खुशी के राजकुमार उछल पड़ा। समय आने पर उसने बुढ़िया की पोशाक पहनी, इत्र लगाया, हथियार बांधे। दोपहर रात बीतने पर वह महल में जा पहुंचा और खिड़की से होकर अंदर पहुंच गया। राजकुमारी वहां तैयार खड़ी थी। वह उसे भीतर ले गई। अंदर के हाल देखकर राजकुमार की आंखें खुल गई। एक से बढ़कर एक चीजें थी। रात भर राजकुमारी राजकुमार के साथ रही। जैसे ही दिन निकलने को आया कि राजकुमारी ने राजकुमार को छिपा लिया और रात होने पर फिर से बाहर भेज दिया। इस तरह कई दिन बीत गए। अचानक एक दिन राजकुमार को अपने मित्र की याद आई। उसे चिंता हुई कि पता नहीं उसके मित्र का क्या हुआ होगा। उदास देखकर राजकुमारी ने कारण पूछा तो उसने बता दिया और बोला, वह मेरा बड़ा प्यारा दोस्त है और बड़ा ही चतुर है। उसकी होशियारी से तो मैं तुम्हें यहाँ पे मिल पाया हूँ। तो राजकुमारी ने कहा, मैं उसके लिए बढ़िया बढ़िया भोजन बनवाती हूँ। तुम उसे खिलाकर तसल्ली देकर वापस लौट आना। खाना साथ में लेकर राजकुमार अपने मित्र के पास पहुंचा। वह महीने भर से मिले नहीं थे। राजकुमार ने मिलने पर सारा हाल सुनाकर कहा, राजकुमारी को मैंने तुम्हारी चतुराई की सारी बातें बता दी हैं, तभी तो उसने ये भोजन बनाकर भेजा है। दीवान का लड़का सोच में पड़ गया। उसने कहा, ये तुमने अच्छा नहीं किया। राजकुमारी समझ गई कि जब तक मैं हूं वे तुम्हें अपने बस में नहीं रख सकती, इसलिए उसने खाने में जहर मिलाकर भेजा है। ये कहकर दीवान के लड़के ने थाली में से एक लड्डू उठाकर कुत्ते के आगे डाल दिया। खाते ही कुत्ता मर गया। राजकुमार को बड़ा बुरा लगा। उसने कहा, ऐसी स्त्री से भगवान बचाए, मैं अब उसके पास नहीं जाऊंगा। दीवान का लड़का बोला, अब ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे हम उसे घर ले चले। आज रात को तुम वहां जाओ। जब राजकुमारी सो जाए तो उसकी बाई जांघ पर त्रिशूल का निशान बना देना और उसके गहने लेकर चले आना। राजकुमार ने ऐसा ही किया। उसके आने पर दीवान का बेटा उसे साथ लेकर योगी का भेष बनाकर मरघट में जा बैठा और राजकुमार से कहा कि तुम ये गहने लेकर बाजार में बेच आओ। कोई पकड़े तो कह देना कि मेरे गुरु के पास चलो और उसे यहाँ ले आना। राजकुमार गहने लेकर शहर गया और महल के पास एक सुनार को उन्हें दिखाया। देखते ही सुनार ने उन गहनों को पहचान लिया और कोतवाल के पास ले गया। कोतवाल ने पूछा तो उसने कह दिया कि ये मेरे गुरु ने मुझे दिए हैं। गुरु को भी पकड़वा लिया गया। सब राजा के सामने पहुंचे। राजा ने पूछा, योगी महाराज, ये गहने आपको कहाँ से मिले? योगी बने दीवान के बेटे ने कहा, महाराज, मैं मसान में काली चौदस को डाकिनी मंत्र सिद्ध कर रहा था। डाकिनी आई, मैंने उसके गहने उतार लिए और उसकी बाई जांघ में त्रिशूल का निशान बना दिया। इतना सुनकर राजा महल में गया। उसने रानी से कहा कि पद्मावती की बाई जांघ पर देखो कि कोई त्रिशूल का निशान तो नहीं है। रानी ने देखा तो वह चौंक गई, क्योंकि इसकी बाई जांघ पर त्रिशूल का निशान बना हुआ था। राजा को बड़ा दुख हुआ। बाहर आकर वे योगी को एक और ले जाकर बोला, महाराज, धर्मशास्त्र में खोटी स्त्रियों के लिए क्या दंड है? योगी ने जवाब दिया, राजन, ब्राह्मण, गौ, स्त्री, लड़का और अपने आश्रय में रहने वाले से अगर कोई खोटा काम हो जाए तो उसे देश निकाला दे देना चाहिए। ये सुनकर राजा ने पद्मावती को डोली में बिठाकर जंगल में छुड़वा दिया। राजकुमार और दीवान का बेटा तो ताक में बैठे थे कि जैसे ही राजकुमारी आई वे उसे अकेला पाकर अपने साथ नगर में लेकर लौट आए और आनंद से रहने लगे। इतनी बात सुनकर बेताल बोला, राजन, यह बताओ कि पाप किसको लगा? राजा ने कहा, पाप तो राजा को लगा। दीवान के बेटे ने अपने स्वामी का काम किया। कोतवाल ने राजा का कहना माना और राजकुमार ने अपना मनोरथ सिद्ध किया। राजा ने पाप किया जो बिना विचारे उसे देश निकाला दे दिया। राजा का बस इतना कहना था कि बेताल उसी पेड़ पर जाकर लटक गया। राजा वापस गया और बेताल को लेकर चल दिया और कंधे पर चढ़ा बेताल फिर बोला, राजन, सुनो, तुम्हें एक कहानी और सुनाता हूँ।